वीडियो को एकदम फुल वॉच करना, फिर लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करना। अबे साले साला हमेशा खांसता कूदता रहता है। आज मेरा दामाद पहली बार घर आने वाला है, कहीं उटपटांग हरकत किए तो बहुत मार मारेंगे, कसम से बता दे रहे हैं। अरे जीजा, जीजा आए जीजा। जीजा नमस्ते। अरे दामाद जी गलती हो गया। हे तू, जीजा जी का अपना साइकिल लेके आओ। चलिए दामाद जी। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। अरे यार ससुर जी, अगर ऐसे स्वागत करना था तो बता देना चाहिए था, नहीं आते हम। अरे दामाद जी गुस्साइए मत, जीजा साले तो इतना मजाक चलता रहता है। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो हट साला, हम नहीं रुकेंगे, हम जा रहे हैं वापस घर। सारी बात